तो हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल की पर। तो यहाँ पर गाइस आज हम बात करने वाले हैं माय न्यू माइनक्राफ्ट गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में, जो कि यहाँ पर टेक्नो गेमर्स ने यहाँ पर अपना जो सेटअप को जो अपग्रेड किया या डाउनग्रेड किया है, ये मेरे को कुछ ज़्यादा समझ आ नहीं रहा। तो आज हम बात करने वाले हैं इनके पीसी के बारे में। और इंटेल ने इसको जो स्पॉन्सर किया था, तो भाई मैं किसी को फंड नहीं करना चाहता हूँ, कोई इनका फैन है, मैं भी भाई इनका फैन हूँ। तो भाई प्लीज इस तरीके से कंसीडर मत करना कि मैं इनको जो है बुरा वाला कह रहा हूँ, लेकिन जो कंपोनेंट्स हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैं आपको कुछ लुक्स दिखा देता हूँ इस पीसी की। तो यहाँ पर पहली चीज तो ये बिल्कुल यहाँ पर कस्टम पीसी बिल्ड है। यहाँ पर आपको जो माइनक्राफ्ट का पूरा यहाँ पर आपको थीम देखने को मिलता है, और यहाँ पर जो आपको कस्टम लिक्विड कूलिंग भी देखने को मिलती है, जो कि बहुत ही खतरनाक लेवल की है। लेकिन बात करते हैं हमारे सीपीयू के बारे में। मैं यहाँ पर थोड़ा सा आगे चला जाता हूँ। तो यहाँ पर भाई ने बताया कि हमने कौन सा सीपीयू किया है, लेकिन मैं आपको एक थोड़ा सा लुक दिखाना चाहूंगा पहले इसका। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि कैसा इसका जो लुक आ रहा है फाइनल। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं हमारे सीपीयू के बारे में। यहाँ पर भाई ने यूज किया है i9 11th जेन का, जो कि 11900K है। यहाँ पर आप इसको अनलॉक प्रोसेसर यहाँ पर ये आप इसको जो लॉक वगैरह कर सकते हो। प्रोसेसर यहाँ पर मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्रोसेसर कितना अच्छा है कितना बुरा है कि यहाँ पर आपको 8 कोर देखने को मिलते हैं, जो आप सबको पता ही है। लेकिन भाई ने कहा दिस इज द बेस्ट गेमिंग प्रोसेसर इन द मार्केट नाउ, बट भाई Ryzen 950 950X क्या करे। मैं बल्कि कुछ ऐसा खास नहीं कहना चाहूंगा, कुछ ज़्यादा सजेशन नहीं है, लेकिन इंटेल का स्पॉन्सर बिल्ड है तो भाई काम चल सकता है। लेकिन द बेस्ट सीपीयू Ryzen 950 900X है। 5950X को भी यहाँ पर जो कंसीडर कर सकते हो। यहाँ पर जो बंदे बिल्कुल सेम पीसी बिल्ड करने की सोचते हैं ना, मैं उनको बता दूं कि प्लीज इसको कंसीडर मत करना। Ryzen 9 इज द बेस्ट फॉर यू इन नाउ टाइम। बात करते हैं अगले कंपोनेंट के बारे में, जो कि यहाँ पर भाई ने यूज किया है मदरबोर्ड G590 और मास्टर मदरबोर्ड में। यहाँ पर मैं कोई भी टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा, लेकिन जिन बंदों के पास और भी बजट है, यहाँ पर मतलब बजट तो सेम ही रहेगा आपका, लेकिन यहाँ पर आपको अगर आपको एसूस की तरफ नहीं जाना है तो यहाँ पर आपको मैक्सिमस 8 हीरो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि मदरबोर्ड बहुत ही खतरनाक लेवल का। आप इसको जरूर कंसीडर कर सकते हो अगर आपको और की तरफ नहीं जाना है। और उसका मदरबोर्ड भी ठीक ठाक है, आप उसके साथ जो अपना i9 है उसको आप इजीली यूज कर सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बहुत ही अच्छा मदरबोर्ड है। तीसरे नंबर पर यहाँ पर मैं कहूंगा कि उनकी रैंकिंग आती है। पहले नंबर पर यहाँ पर आपका एसूस का आता है, उसके बाद यहाँ पर आपके ROG वगैरह ये आते हैं पहले नंबर पर, और उसके बाद आपके MSI के मदरबोर्ड्स आ जाते हैं। तो द बेस्ट मदरबोर्ड में तीसरे नंबर पर है, तो आप काम चला सकते हो। बात करते हैं रैम के बारे में। तो यहाँ पर भाई ने यूज किया 64 GB रैम। वी ऑल नो 64 GB रैम मोर देन द इनफ यहाँ पर मैं कहूंगा, क्योंकि यहाँ पर 32 GB भी आपका जो है काम चला के दे सकती है अगर आपको सेम पीसी बिल्ड करना है। यहाँ पर भाई ने यूज किए गीगाबाइट की तरफ से वाली उनकी रैम, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज के ऊपर क्लॉक है, और यहाँ पर आपको जो कैश लेटेंसी देखने को मिलती है वो यहाँ पर 16 है। टाइमिंग्स के बारे में बात करें तो यहाँ पर आपको 16 18 1838 की यहाँ पर आपको जो टाइमिंग देखने को मिल जाती है। रैम में यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम मेरे को ज्यादातर नहीं लगी, लेकिन ओवरकिल फिर से यहाँ पर रह जाती है। आपके पास कॉर्सेट की तरफ जाने के भी ऑप्शन है, आप कॉर्सेट की डोमिनेटर वगैरह को बाय कर सकते हो, वहाँ पर आपको RGB वगैरह भी देखने को मिल जाती है। ये भी रैम मान के आपका काम चला सकती है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। हम समझ सकते हैं कि गीगाबाइट ने स्पॉन्सर किया है, इंटेल ने स्पॉन्सर किया है, तो भाई इतना तो उनका बनता ही है। बात करते हैं SSD के बारे में। तो और इसकी 1 TB की यहाँ पर आपको Gen 4 की यहाँ पर भाई ने यहाँ पर जो SSD यूज की है, जो कि बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है कि आप इजीली यहाँ पर आप हाई स्पीड के ऊपर अपनी गेम्स वगैरह को लोड वगैरह कर पाओगे, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बात करते हैं गाइस मेरे मेन कंपोनेंट के बारे में, जो कि है ग्राफिक्स कार्ड। आप सभी को पता है कि आज के समय में क्या शॉर्टेज चल रही है, लेकिन अभी थोड़ा सा मतलब की प्राइसिंग वगैरह डाउन आनी स्टार्ट हो चुकी है। लेकिन फिर भी यहाँ पर जो है आज के समय में RTX 3080 आपको टॉप ऑफ द लाइन आप कह सकते हो। 3090 थोड़ा सा और ऊपर चला जाता है। 3080 आपको हर एक काम करा के दे सकता है जो आपको करना हो, तो द बेस्ट यहाँ पर आप कह सकते हो। और इसकी तरफ से यहाँ पर इन्होंने यूज किया है, यहाँ पर इसका मॉडल नंबर यहाँ पर भाई ने मेंशन नहीं किया है। कस्टम स्लीव केबल्स वगैरह यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। बात करते हैं लिक्विड कूलिंग के बारे में। यहाँ पर कस्टम लिक्विड कूलिंग यहाँ पर की गई है, जो कि हार्ड ट्यूबिंग यहाँ पर यूज की गई है। कौन सा स्पेसिफिक मॉडल है कॉर्सर का, ये मेरे को अभी दिमाग में नहीं आ रहा मेरे को। लिक्विड कूलिंग किट है जो बहुत ही अच्छी है। कॉर्सर की तरफ से जो प्रोडक्ट्स आते हैं लिक्विड कूलिंग के भाई बहुत ही अच्छे रहते हैं। तो यहाँ पर ओवरऑल बिल्ड बहुत ही अच्छा है। जो मेरी मेन प्रॉब्लम रही है ना, वो यहाँ पर इसी बात से रही है। यहाँ पर भाई ने लास्ट पर कहा जो आपका i9 11900K है द बेस्ट सीपीयू इन द मार्केट नाउ। भाई ने कुछ ऐसा बोला। तो अब आप लोग सोच रहे हो कि ये पीसी देखने में तो बहुत तगड़ा लग रहा है, पर ये काम बढ़िया कर पाएगा या फिर नहीं, ऐसे कैसे नहीं करेगा। मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर स्पेक्स क्या क्या लगे हैं। तो इस पीसी में लगा हुआ है इंटेल का i9 11900K और सीपीयू स्पीड 3.5 to 5.3 गीगाहर्ट्ज है, और ये सीपीयू आज के टाइम में मार्केट का सबसे बेस्ट सीपीयू है। बात करते हैं गाइस बाकी स्पेक्स के बारे में। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हो कि और इसका यहाँ पर जो मॉनिटर आ चुका है, जो कि गीगाबाइट M27Ku यहाँ पर मॉनिटर है। यहाँ पर इसमें आपको जो स्पेसिफिकेशन अगर मैं आपको बताऊं 170 हर्ट्ज का यहाँ पर आपको रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। IPS पैनल है और बहुत अच्छा मॉनिटर है, आप इसको इजीली कंसीडर कर सकते हो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन जो मेरी मेन प्रॉब्लम है गाइस वो यहाँ पर इसके सीपीयू के साथ है। यहाँ पर i9 11900K द बेस्ट किस हिसाब से मेरे को लग रहा है, मेरे को किसी हिसाब से नहीं लग रहा। 8 और 16 कोर में भाई बहुत बड़ा यहाँ पर आपको डिफरेंस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Ryzen 9 द बेस्ट सीपीयू आपके लिए रहेगा। और बाकी भाई ने कंपोनेंट्स वगैरह भी यहाँ पर जो आपके पेरिफेरल्स है वो यहाँ पर जो अपडेट कर लिए हैं। लॉजिटेक का भाई माउस यूज कर रहे हैं, शायद कीबोर्ड भी यहाँ पर जो लॉजिटेक का ही है। तो बात करते हैं इस ओवरऑल लुक के बारे में। तो यहाँ पर पीसी बहुत ही धांसू दिखता है। यहाँ पर आपको जो कंपोनेंट्स देखने को मिलते हैं वो भी अच्छे हैं, लेकिन i9 में फिर से आपको कह रहा हूँ कि वो मेरे को अच्छा नहीं लगा।
बाकी चीजें काम चला हुए हैं, आप और भी यहाँ पर जो अच्छी चीजें बाय कर सकते हैं, मदरबोर्ड वगैरह आपको और भी अच्छी चीजें देखने को मिल जाते हैं। तो ये गाइस इनका पीसी बिल्ड हो चुका है, इंडिया का सबसे बड़ा यूट्यूब चैनल है। तो भाई वीडियो बनाना बनता था, तो अगर वीडियो चली तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं इसी टेक्नोलॉजी बॉक्स में पीसी बिल्ड की लेकर आते रहते हैं।